अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज 10 मुहर्रम भी है। हम आज आप सबको पिंडी की सूरत हाल बताएंगे और आपको इनका इंट्रोडक्शन भी करवा देते हैं। ये मेरा भाई है, छोटा भाई उज़ैर, और ये मेरा खाला का बेटा है समीर। हम अभी जा रहे हैं राजा बाज़ार वाली साइड, तो देखते हैं वहाँ की क्या सूरत हाल है। फिर उस तरफ से हम लोग ग्राउंड मार कराएँगे, देखेंगे क्या हो रहा है। हम पहुँच चुके हैं और यहाँ नज़र आ रहा है कि बिल्कुल ऐसी खामोशी है जिसकी कोई हद ही नहीं है, और जो दुकानें हैं सारी बंद हैं और जगह जगह पे लोग न्याज बांट रहे हैं। तो आपको हम अभी दिखाते हैं कि किस किस जगह पे कितनी रश हुई हुई है। ज़ाहिर पेट्रोल डलवाया तूने? नहीं पेट्रोल। चलिए आगे जो पंप आ रहा है ना, वहाँ पर पेट्रोल डलवा रहे हैं, फिर वहाँ से आगे सीधा जाते जाएंगे। ठीक है, देख सकते हैं यहाँ पर भी शरबत बांट रहे हैं। ठीक है, इधर भी देख लें आप कितनी रश हुई है। बच्चों का माहौल है भाई, बच्चों का सारा माहौल बना हुआ है यहाँ पे। और रास्ते में अभी आपको दिखाते हैं, यहाँ पर भी देख सकते हैं। ये देखते जाएँ साथ साथ। यहाँ पर आगे बहुत ज़्यादा रश हुआ हुआ है। ठीक है, यहाँ पर भी शरबत बांट रहे हैं, देख पे देख बन रहे हैं। 14 अगस्त भी हमारी आ रही है, तो बस सारी चीज़ें एक साथ आ गई हैं। जा रहे हैं पेट्रोल पम्प पेट्रोल डलवाने। ज़ाहिर कितने का डलवाएगा? 100 रुपये, ज़्यादा नहीं। मेरे पास पैसे नहीं हैं। चल ये 100 रुपये ले ले, गुजारा करते हैं अभी फ़िलहाल के लिए। चलो ये ले लो समीर, निकालो 100 रुपये। 100 रुपये ज़्यादा नहीं देने। 100 रुपये डाल दो। चलो यो कुछ भी नहीं है। देख सकते हैं कि हमारे पेट्रोल कितने महंगे हो गए। ठीक है, पाकिस्तान बहुत सस्ता है भाई। पाकिस्तान वाकई बहुत सस्ता हो गया। तो आप देख सकते हैं कि हम लोगों ने पेट्रोल डलवा लिया है और अब हम यहाँ पर पहुँच चुके हैं। बस तकरीबन राजा बाज़ार की तरफ पहुँचने लगे हैं और आप देखें फिर खुशी है यहाँ पर। ऐसे 1.5 घंटा लगता है जाने में, आज 5 मिनट हो गए। ठीक है, तो हम यहाँ से कोई शॉर्टकट वगैरह पकड़ते हैं। यहाँ पर है एक शॉर्टकट जिससे हम जाएंगे आगे। चलो ये मेरे ख्याल से सिविल अस्पताल के पीछे से हम जा रहे हैं, तो ये हम निकलेंगे सदर वाली साइड से, लेकिन हो सकता है आगे भी रास्ते बंद हो, तो अभी कुछ कह नहीं सकते, लेकिन हम लोग आपको दिखाएंगे इंशाल्लाह। जी हम लोगों ने शॉर्टकट निकाल ही लिया आखिरकार, हम लोग निकल आए हैं। तो अभी हम लोग यहाँ से जाएंगे सदर वाले रास्ते में। देखते हैं वहाँ पे सूरत हाल चेक करके आते हैं। वहाँ पर भी सूरत हाल चेक करके आते हैं क्या है वहाँ पर। लगता है हमारा पेट्रोल आज वैसे ही मतलब कि खारिज होगा, है ना। खर्चा बहुत ज़्यादा करती है, बहुत ज़्यादा। मैं तो साल बाद 100 रुपये ख़र्चा करता हूँ और वो भी हमारा उड़ जाएगा, मुझे लग रहा है ऐसे। कोई नहीं यार ये क्या कर रहे हो। कभी कभी होना चाहिए। हाँ कभी कभार तो होना ही चाहिए, ये बात तो है। बस बच्चे ही बच्चे हैं जगह पे, देख सकते हैं आप। ओए ओए ओए, अभी बच्चे का एक्सीडेंट होने लगा था, बचत हो गई है। और ये देख रहे हैं जी, हमें बच्चे रोक रहे हैं। ठीक है जाओ, ठीक है। ज़बरदस्ती शरबत पिला रहे हैं यार, रास्ते में रोक रहे हैं हमें। वाटर चेक किए, ये देखें ना, पिंडी बॉय जा रहे हैं। जगह जगह पे आपको पिंडी बॉयज़ नज़र आएंगे जो कट मार के निकल जाते हैं ना आगे, समझ जाएं फिर। यहाँ पर तो बहुत ज़्यादा रश बनी हुई है। खबर भाई थोड़ा सोच भाई
खबर यार अंदर का होए आप रख देख सकते हो। ले आओ यहाँ पर जो रश बना हुआ है असली बता हाँ पुराने स्टेशन के पास आ गए हैं तो फिर हम लोग यहाँ से ना इंशाल्लाह आगे हम पहुँच सके हैं। यहाँ पर एक पुराना ब्रिज बना हुआ है तो इसको अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये मेरे ख्याल से अमेरिका नहीं बनाया होगा क्योंकि ये बहुत अमेजिंग हाँ ये बहुत पुराना पुल है ये जिससे मेरे ख्याल से पाकिस्तान आज़ाद नहीं हुआ था उस टाइम का ये पुल बना हुआ है। तो आप देख सकते हैं तो पहुँच चुके हैं। यहाँ पर एक मशहूर दरबार है बहुत मशहूर दरबार है तो आप देख सकते हैं बाबा सईद मासूम शाह का दरबार है यहाँ पर तो बहुत मशहूर दरबार है। हर जुमरात को यहाँ पर लोग आते हैं। यार गर्मी उज़ैर बहुत ज़्यादा नहीं है बहुत सख्त गर्मी है यार धूप इतनी तेज़ है मैं आपको बता नहीं सकता। वैसे पिछले दिनों मौसम अच्छा हो गया था क्योंकि बारिशें हो रही थी तो अभी तो 3-4 दिनों से बारिशें हुई नहीं हैं तो बहुत सख्त गर्मी है आप देख सकते हैं। और सदर के सूरत हाल अभी हम आपको दिखा रहे हैं जैसे सुनसान है आप देख सकते हैं यहाँ पर। करो भाई यहाँ वैसे ही होती है ये देखें कैसा सुनसान है जैसे वो ज़ुम्बीज़ वाला इलाका नहीं होता है ना उधर बस वो ज़ुम्बीज़ फिर रही हैं यह समझो ये बाबे सर्वाइव कर रहे हैं। ये देखें जी सदर में यहाँ पर झंडे लगाए हुए हैं माशाल्लाह कितने खूबसूरत लग रहे हैं पाकिस्तान के झंडे। और ये देखें नज़ारा आप झंडों का आज़ादी आ गई है भाई आज़ादी आ रही है पाकिस्तान से आज़ाद हुआ था। ज़ाहिर कितने साल हो गए पाकिस्तान को आज़ादी हुए 73 नहीं हुए यार ज़्यादा हो गए पागल है आई थिंक 75 हो गए हाँ 75 हो गए क्योंकि एक करेंसी आई है 75 रुपीज़ की जो 14 अगस्त को सिर्फ रिलीज़ होगी और फिर बंद हो जाएगी क्योंकि वो उसकी खुशी में निकालेंगे ये लोग। तो मैं आपके साथ वो करेंसी भी शेयर करूँगा इंशाल्लाह वो मैंने खुद अपने आँखों से देखी। ज़हर ने फिर इशारा तोड़ ही दिया आखिरकार और हम लोग निकल आए हैं सदर की तरफ से। हम जा रहे हैं हम CMH पेशावर रोड वाली साइड से। तो हम ज़हर यहाँ से हम किधर जाएँ चूड़ चौक हाँ चौक नहीं रेस कोर्स क्या करेंगे पागल है हम लोग चूड़ चौक वाली साइड जाते हैं वहाँ की सूरत हाल देखते हैं फिर वहाँ से हम आगे देखते हैं कि क्या करना है। बल्कि नहीं समीर तेरे बाल भी काटते हैं ना तो हम जाएंगे बार्बर के पास इसके बाल भी काटने हैं हम लोगों ने इसकी ज़ुल्फ़ें बहुत ज़्यादा बड़ी हो गई हैं तो देखते हैं हम क्या होता है। समीर कैसा लग रहा है बहुत अच्छा ये गार्डन हो रहे हैं। ये देखिए जी हमारे शपातर लोग जा रहे हैं पिंडी के इनके पास पहुँचना है। हमारे साथ ऐसे हो सकता है हम लोगों को क्या समझा हुआ है यार व्हाट इज़ दिस। तो फिर हम लोग थोड़ा सा नहला धुला के ना आपको फिर दिखाएंगे इसका वो कहते हैं ना चेहरा प्यारी शिवरत चेहरा हम आपको दिखाएंगे इसका। ये देखो फिर मस्ती कर रहे हैं ये फिर मस्ती कर रहे हैं। एक चन है मेरे को ये मेरे जज्बात बाहर निकाल रहे हैं मन भी फीलिंग चानी पैसे जी। तो हम लोग पहुंच चुके हैं यहाँ पर इलाहाबाद जहाँ पर पासबान भी है और हमारा आर्मी पब्लिक स्कूल भी है आप देख रहे हैं ठीक है बिल्कुल उसके सामने से हम गुजर रहे हैं।
तो आप लोगों ने देखा कि पिंडी के सूरत हाल कैसे हैं, ठीक है। मैंने आपको दिखा दिया कि पिंडी में क्या हो रहा है। तो अभी हम लोग भाई मुझे छोड़ कर आ रहा है। मैं जा रहा हूँ बच्चे को ट्यूशन पढ़ाने, ठीक है। आप सोच रहे होंगे ट्यूशन, जी बिल्कुल ट्यूशन हम लोग बल्कि मैं ट्यूशन पढ़ाता हूँ। तो मैं आपको अभी बच्चों से मिलवाऊँगा कि मैं किन बच्चों को ट्यूशन पढ़ाता हूँ, ठीक है। आइए मिलते हैं मेरे बच्चों से। बताएं माया, व्हाट इज़ योर नेम? शाबाश। अनस, व्हाट इज़ योर नेम? वेरी गुड। आप क्या कर रही हैं माया, आप क्या कर रही हैं? काम कर रही हैं, वेरी गुड। अच्छे से करें, ठीक है, अच्छे से ट्रेस करें इसके ऊपर। चलें, शाबाश। सीन से सेब। और आप क्या कर रहे हैं, क्या लिख रहे हैं, बताएं इनको। माय फेवरेट टॉय, शाबाश। चलें करें, जल्दी करें, जल्दी करें, शाबाश। नहीं, आप किधर है? हाँ, खेल रही है? किधर खेल रही है? रोटियां लेने की। अच्छा, रोटियां लेने की है, आएगी ना पढ़ने? अच्छा, ओके। वालेकुम सलाम। किधर थी? वो रोटियां लेने की थी, यहाँ पे ये पेज फाड़ा है। क्यों बेटा, पेज क्यों फाड़ा है? ये पता नहीं, वहाँ पर फाड़ती रहती है रोज। अच्छा, आइंदा नहीं होना चाहिए, ठीक है बेटा, आइंदा नहीं करना। आप क्या बोल रहे थे? ये घर में करती रहती है। क्या पेज फाड़ ली? फाड़ती रहती है और पेज फाड़ के मुंह में खाती रहती है। टिश्यू भी खाती है। देखो टिश्यू गोल करके ना। दांत निकालने का नहीं बोला। जी, तो कैसा लगा आपको मेरे बच्चों से मिलकर? और अभी मैं भाई को कॉल करने लगा हूँ कि मेरे पीछे आ जाए, क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्मी है यहाँ पर। तो फिर मैं घर जाऊँगा, फिर आगे मैं आपको बताता हूँ क्या करने लगे। तो अभी मुझे पता लगा है कि सिग्नल्स नहीं हैं, जिसकी वजह से कॉल नहीं हो रही भाई को। तो अभी मैं घर जा रहा हूँ ख्वारी काट के पैदल। तो घर मुलाकात होती है आपसे। जी, तो उज़ैर भाई आप जा रहे हैं? अच्छा, समीर भाई भी बाल कटवा रहे हैं और उज़ैर भाई भी। तो हम फिर जा रहे हैं बाल कटवाने इन दोनों के बाद। इसके हम फौजी कटिंग करवाने लगे, ठीक है। लार भाई आए, करें इसकी कटिंग। उन्हें अब स्टार्ट करने लगे हैं इसकी कटिंग। क्या चीज़? लो भाई, ज़बरदस्त, मज़ा आ गया। तो गाइज़, आज की वीडियो हमारी यहीं पर ख़त्म होती है। उम्मीद है कि आपने बहुत एंजॉय किया होगा और आपको बहुत मज़ा आया होगा हमारी वीडियो देखकर। तो इंशाल्लाह हमारी अगली वीडियो में हमारी आपके साथ मुलाकात होगी। तो आप हमारी वीडियो को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, लाइक ज़रूर कीजिएगा और शेयर भी करना, और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। थैंक यू सो मच।